अरे दीदी चलो ना दुकान में, मुझे कुछ खाना है। चिंटी मेरे पास पैसे नहीं है, बाद में खा लेना। अरे दीदी चलो ना, नहीं तो मैं पापा को बता दूंगा तुम रोज रोज एक लड़के से छुप छुप कर बातें करती हो। तब तो तुझे बिल्कुल नहीं दूंगी। अरे नहीं दीदी गलती हो गई, सॉरी सॉरी। चलो ना दीदी, चलो ना, चलो ना, मुझे लॉलीपॉप खाना है, चलो ना। मुझे तेरे साथ आना ही नहीं था। अरे बाप रे, ये लड़का तो शक्तिमान है। अरे छोड़ो ना अंकल, मुझे वो लॉलीपॉप खाना है। बेटा लॉलीपॉप खाना है तो पैसा भी लगेगा। अंकल हमारे पास पैसा नहीं क्या है। सच में बेटा तुम्हारे पास पैसा नहीं है? नहीं अंकल, पर मेरी दीदी के बॉयफ्रेंड के पास बहुत सारा पैसा है, कल वो आपको लौटा देगा। अरे यार ये लड़का क्या बोल रहा है? चल बेटा लॉलीपॉप खा ले, कल पैसे लौटा देना। और हाँ बेटा, पता नहीं लोग वीडियो पे लाइक क्यों नहीं करते हैं, तुम बोल दो वीडियो पे लाइक करने के लिए। दोस्तों प्लीज वीडियो पे लाइक कर देना, अंकल बहुत दिल वाले हैं।